येलो करना है That was actually the biggest dance number that I've ever shot, I feel. Yeah. Chuski for Jack and Dil. I've never danced so much. Ranju, our choreographer, has done an excellent job. I think he's brought out everything, every dance move of me possible. And of course, the music is awesome. Maybe you want to talk a bit about the music? Yeah, it's music has been done by Orko Mukherjee, and it has been sung by Sonu Kakkar and Orko. It's very catchy, I feel. Yeah, and it's trending right now. That's awesome. A film jo hai, it speaks about why love dies when the chase is over. Shaadi ke baad hamare beech ka pyar kyun kam ho jata hai? Priorities kyun badal jati hai? Basically, isme woman's point of view ek taraf se dikhaya gaya hai. Ek ladki jo hai, uski shaadi ho chuki hai. जो अरबाज़ खान की लीड प्ले कर रही है और दूसरी लड़की है एवलिन जो एक डिटेक्टिव इडियट डिटेक्टिव की गर्लफ्रेंड है तो वो दो औरतों का मीन्स एक शादी के बाद क्या प्रस्पेक्टिव रहता है अपने हस्बैंड की तरफ और शादी से पहले एक लड़की है कितनी डिमांडिंग होती है नैगिंग होती है अपने बॉयफ्रेंड के प्रति तो ये कॉम्बिनेशन आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा इट वॉज अ फन अरबाज भाई डायरेक्टर है जैसा आपने कहा था प्रोड्यूसर हैं एक्टर भी हैं तो उन्होंने तीनों डिपार्टमेंट को बहुत ही अच्छी तरह से देखा है समझा है जाना है और उनका 40 साल का लगभग एक्सपीरियंस है मीन्स 40 साल इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वो फिल्म फैमिली से ही बिलोंग करते हैं आपकी समझ जो है 10 साल के बाद शुरू हो जाती हैं तो उनको एक अपनी पहचान है तो उन्होंने हर वे में हम सबको मदद की है पहले थोड़ा एक टेंस हो जाता है एक तो सलमान के भाई हैं दूसरा ये हो जाता है कि यार इन तीनों डिपार्टमेंट को इस आदमी ने देखा है तो क्या टेंट्रम्स रहेंगे क्या रहेंगे तो ऐसा कुछ उनका नहीं था उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से हम लोगों को सपोर्ट किया मदद की फिल्म कम्प्लीशन में हर जगह पर वो हमारे साथ में रहे Actually, the tagline of the film is a perfect man to find your love. I mean, your longest trip to Bollywood. So, have you found a perfect man in Bollywood? But right in now, Bollywood? Just because, you know, right now the moment is like many imperfect people are coming out through the Me Too campaign. So, what do you have to say about it? Oh, so much. So first of all, it was such a pleasure shooting with Amit and with Arbaaz and Sonal and of course Sachin sir. And for me, like, I've shot about 10, 12 movies now. And it's always fun to shoot with the young, new actors like Amit. But actually where I get to learn so much is from the established actors like Arbaaz. Really, like, I feel like he's taught me a lot on the set. And when it comes to the perfect man in Bollywood, I've shot with like everyone from Ranbir to Shah Rukh. There are lots of awesome men. But the perfect man, no, I haven't found yet. Do you find men loyal and trustworthy? Actually, now I'm shooting with Bahubali for Saho, so he's quite perfect, yeah. देखो ऐसा कुछ होता ही नहीं है मीन्स आप जब लिखते हो फिल्म तो आप एक फिल्म लिखते हो फिर उसके ऊपर जब कास्टिंग शुरू हो जाती है तो आप हमेशा ये सोचते हो कि बड़ा स्टार आपके साथ काम करें लेकिन उनकी भी अपनी कुछ प्रायोरिटीज़ होती है वो किन लोगों के साथ काम करना चाहते हैं वो वही डिसाइड करते हैं तब वो काफ़ी सारी चीज़ें देखते हैं प्रोड्यूसर कौन है डायरेक्टर कौन है उसका बैकग्राउंड क्या है सो जब ये शुरू की थी फिल्म तो बड़े एक्टर्स तो दिमाग में थे ही लेकिन जब आप एक फिल्म बनाते हो तो आपको बहुत सारी चीज़ों का ध्यान भी रखना पड़ता है जो पैसे लगा रहा है उसकी रिकवरी होनी चाहिए पिक्चर अच्छी तरह से पहुंचनी चाहिए जब आप स्टार्स के साथ काम नहीं कर सकते हो तो एक डायरेक्टर के तौर पर मैं ये सोचता हूँ कि मैं अच्छे एक्टर्स को ले जब आपके पास अच्छे एक्टर्स होते हैं तो आपका परफॉर्मेंस वाला जो काम होता है वो इजी हो जाता है वो परफॉर्मेंस के ऊपर पिक्चर को एक अच्छे लेवल पे लेके आके वो ऑडियंस के सामने प्रेजेंट करते हैं like,
During the shooting, was it most challenging for you? There were a lot of challenges. If you see, it's something unique we have done. एक ही शॉट में हमने जब हम गाना शूट कर रहे थे when we had a ready song from Orko. Basically she is playing a struggling model actress in the film. तो जब ये बनता है तो एक हो जाता है कि एक आइटम नंबर चाहिए फिल्म में, ये एक डिमांड हो जाती है. लेकिन जब ये तैयार हो गया था तब हमने ये डिसाइड किया था ये मोर ऑफ आइटम नंबर ना होते हुए इट शुड बी समथिंग वैकी, जो जिसकी क्या बोलते हैं उसको टैग लाइन जो हो वो हुक में होनी चाहिए. अगर आप देखोगे जिस दिन मेरे को वायु ने ये सुनाया था कि चुस्की में चूम, मैंने कहा ये क्या है, नहीं हम चाय के ऊपर गाना बनाते हैं. तो उसकी टैग लाइन जो है ना इट हैज़ अ डबल मीनिंग ऑफ अ थिंग, बट इट्स अ वेरी नीट एंड क्लीन सॉन्ग. जब ये गाना हमारे पास आया था तो हमने ये सोचा कि एक इसको आउट ऑफ द बॉक्स करेंगे. तो हमने इसमें बहुत सारी चीज़ें ट्राई की हैं, जैसे कि हमने इसमें रिवर्स शूट किया है. हमने एवलिन को गाना रिवर्स में लिख के दिया था, चुस्की में चूमा मचूसू कमन ऐसा उसको हमने लिख के दिया था ताकि हम रिवर्स में पूरा गाना शूट करें. इफ़ यू सी कि जब वो रैप आता है तो रैप में मोस्टली पहला थॉट आता है कि हाथ घुमाओ हे करो. तो हमने ये सोचा कि नहीं, जो विजुअल्स हमें दिखेंगे रैप में भी वो अल्टरनेटिव विजुअल्स होने चाहिए. तो हमने उसको क्रोमा पे शूट किया. हालांकि मैंने इस गाने में बहुत कुछ ट्राई किया है. And after my song Aaj Blue Hai Pani Pani, there was a slight pressure for you to come with something bigger and better, but definitely it had to be catchy, right? कितना प्रिपरेशन करना पड़ा था आपको रैप के लिए? It was okay. I mean, nowadays, like, I feel like I've been in this industry for 8 years. I'm doing all my movies, speaking Hindi and now also Telugu. I can speak reverse also. It's fine. I can rap also. Yeah. So that's I actually really identify with the role of Lara, especially looking back on my start in the career, an aspiring model, an aspiring actor. If I feel sometimes I can relate to her, like how I was 8 years ago when I started out in the industry, and all the struggles you have, like this very unregular life, you living from job to job to job, you're trying to survive, you know, every month. So I feel like a young artist longs for one thing the most, which is consistency, to have like this stability in your life. And I feel like that was something that I really wanted to bring out in the role of Lara, that she's longing for stability. That's why her boyfriend, who's still, you know, also very shaky in his life, she's longing for this sense of security, and she's not getting it from him. So she's looking into different places where she could get it, in money, fame, maybe another decision in her life, you know, that will bring her the stability. And I feel like that's something that I experienced too, and I think a lot of young actors experience. And then, you know, you get a lot of shady offers in the industry, and you wonder if you should take them up or not, because you're longing to have stability in life, and like, you know, you're trying to provide for your everyday life. And so, yeah, even Lara in the movie, she makes a decision which is very impactful for the whole story, and everything takes a turn from there. And yeah, for me, definitely I've had my bit of struggle. Now I'm very relaxed in my career. I started my Themes for Dreams charity foundation as well. I'm doing a lot of other things. But I feel very passionate about young artists. So I always feel very passionate about sharing my story as well. I mean, how about the experience working with Arbaaz? I mean, he has been established from so long. So did he guide or mentor you? Of course. He's been an absolute treat to work with. He has so much experience, of course. He has so much knowledge also of the industry itself, that it's just wonderful for me every time I get to work with such an established actor and star to learn from them. And I've realized, you know, that the big stars like Prabhas or Shah Rukh or Ranbir or Arbaaz, there's so much humility in their way of working. There's so much kindness and gentleness when you work with them.
it's very different from, you know, the strugglers or the newer lot who's still trying to establish themselves. There's a lot of ego, there's a lot of, like, you can feel that tenseness. So I always, obviously, like, prefer to work with the bigger stars. I have no idea. No idea. It's not with me, so I don't know. I don't know. I can't speak anything on that. I mean, I know Arbaaz bhai as an actor, first thing. I know him as a good friend. Lekin itna bhi main unke kareeb nahi hu ki kuch bhi pooch lu. Nahi, lekin aapko at least maloom to pada hoga ki kya director hai, ki disturb hai, kya hai. Kya mein kuch effect hai? Bilkul nahi hai. Bas itne professional actors hote hai ye log, itne maje hue log hain. To wo apne kaam ko, apne family ki cheezon ko, वो अलग रखते हैं तो उसका इम्पैक्ट आपको कहीं उनके काम पे या उनकी प्रोफेशनल लाइफ के ऊपर कभी नहीं दिखेगा. सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल किस एक्टर ने अपने पाया कि इजीली वो मैसेज कन्वे कर पाए या एक्टिंग कर पाए चारों में से? तो सबके साथ ऐसा था नहीं, बिकॉज आई थिंक सो कि आई एम अ गुड डायरेक्टर. मैं बहुत क्लियर था, उसकी तारीफ कर लेता. नहीं, ऐसा कुछ नहीं था. सबके साथ मज़ा आया, क्योंकि जब हमने कास्टिंग भी की थी तो बहुत सोच समझ के कास्टिंग की थी. मज़ा आया एवलिन के साथ, बहुत मज़ा आया. बिकॉज एक चैलेंज ये भी था कि एवलिन की लैंग्वेज, एवलिन का परफॉर्मेंस, ये सब जो है इनके साथ बैठ के रिहर्सल करते समय भी मज़ा आया था इस तरीके से. हॉलीडे, ऑलवेज टेक अ हॉलीडे. दिवाली आ रही है, दिवाली से पहले हमारी पिक्चर आ रही है. होप सो सब लोग वो पिक्चर देख के खुश हो जाए. सेकंड नंबर डेट वाइज भी काफ़ी अच्छा डेट है, क्योंकि इस बार दिवाली है, या आई एम सो हैप्पी कि कल ही मैं एक प्रोग्रामिंग हेड के साथ था एक जगह पे, एंड ही टोल्ड मी कि सचिन तुम्हारी फिल्म जो है इट्स अ मूवी ऑफ द वीक. आपके साथ कोई है नहीं, आपको शोज अच्छे मिल रहे हैं, आपकी प्रमोशन बहुत ही अच्छी तरीके से चल रही है. सो आई एम हैप्पी. अब देखते हैं ऑडियंस को कितनी पिक्चर पसंद आती है, दैट्स द मेन थिंग. Happy Diwali from Jack and Dil. wishing everyone a very great happy Diwali with a very great film Jack and Dil, and very with a great actress Evelyn beside you. Happy Diwali. ठीक है. How are you? How are you? Good to see you after so long. Yeah, long. Hi,
सबसे पहले तो गुड आफ्टरनून टू एवरीवन फ्रॉम सचिन परिक. जैक एंड दिल का एक्सपीरियंस बहुत ही बढ़िया रहा, स्पेशली सचिन जी जब जब ये रोल के बारे में एक्सप्लेन कर रहे थे तो मैंने झट से उनको बोल दिया कि भाई ऐसा क्या है ये रोल में कि क्या चैलेंजिंग हो सकता है. तो उन्होंने बोला कि सचिन तुम्हें जापनीज सीखनी है. तो मैंने एक दो सेकंड का पॉज लिया और बोला कि जापनीज सीखनी है मतलब वो तो जापनीज आप कुछ भी बोल देंगे कैसे पता चलेगा हमें कि जापनीज है या नहीं है. बोले नहीं हमें प्रॉपर जापनीज सीखनी है, वो जो लाइंस आप बोलेंगे वो प्रॉपर ऑथेंटिक जापनीज होगी. द रीज़न बिहाइंड इज़ कि कुछ डेलीगेट्स आते हैं, ऐसा कोई सीक्वेंस है फिल्म में कि जहाँ पर हम हिंदी से जापनीज और जापनीज से हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं. तो हाँ, एज थिएटर एक्सपीरियंस एंड ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आई हैव लर्न जैपनीज फॉर द फिल्म एंड बहुत मज़ा आया, स्पेशली अरबाज भाई के साथ, एवलिन के साथ. बहुत ही कॉमिक चीज़ें ये कैरेक्टर के थ्रू होती है फिल्म में, तो आपको वो देख के बहुत मज़ा आएगा. बिकॉज जब लैंग्वेज कुछ अलग होती है और आपको वो चीज़ नहीं आती है और वो सामने वाले कैरेक्टर्स जब अडेप्ट करने की कोशिश करते हैं तो क्या ह्यूमर पैदा होता है. That is it all about. I have tried to do it. Especially Evelyn के साथ भी बहुत अच्छा रहा because एक ऐसा sequence मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि फिल्म में कुछ ऐसी चीज़ें होती है कि जहाँ पर Evelyn को किसी जैपनीज कैरेक्टर से प्यार हो जाता है और and कैसे वो मेरे पास आती है और बोलती है कि भाई मुझे जैपनीज सीखनी है and how the entire humor comes out of it. तो मुझे बहुत मज़ा आया एंड थैंक्स टू सचिन जी फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू परफॉर्म दिस कैरेक्टर एज एन एंटरप्रेनर एंड इट वॉज फन एंड आई होप दैट जैक एंड दिल सबको बहुत पसंद आया बिकॉज मुझे करने में भी बहुत मज़ा आया और जितना पार्ट मैं देख पाया हूँ डबिंग के टाइम पे एंड ऑल दैट इट वॉज सच अ फन फीलिंग एंटरटेनर एंड इट्स अ एंटायर पैकेज. अरबाज भाई के साथ भी बहुत ब्यूटिफुल एक्सपीरियंस रहा. He is a fantastic human being and a very grounded person. So it was fun. Do Sachin a character? Sachin, आप भी Sachin कभी miss करते थे ना? तीन Sachin. बहुत confusion होता था. बहुत confusion होता था. तो मैंने यही बोल के रखा था कि भाई मुझे जो भी बुलाएंगे यूनिट में मुझे सिर्फ सचिन कह के बुलाएंगे, बाकी सब संभाल लेंगे. तो वहाँ पर सचिन जी बोला जाता था, मुझे सिर्फ सचिन बोला जाता था. बहुत difficulty आई. देखो अभी तो कुछ वर्ड्स ऐसे याद है जहाँ पर जापनीज इट्स वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट लैंग्वेज आई बिलीव इन द एंटायर वर्ल्ड. ऑफकोर्स मैं अभी प्रभास के साथ, जैसे एवलिन ने शेयर किया कि शी हैज़ डन साहू, आई हैव डन प्रभास 20, उसमें मैंने तेलुगु बोला है. तो एक एक्टर के लिए बहुत ही चैलेंजिंग चीज़ होती है कि आप डिफरेंट लैंग्वेज को कैसे परस्यू करें और कैसे उसके ऊपर वर्क करें. सो जापनीज़ में कुछ छोटी मोटी चीज़ें दिक्कत तो आई बट निकल गई चीज़ें. सचिन जी वॉज द पर्सन हु वॉज बिहाइंड द कैमरा टू ऑलवेज कीप के भाई नहीं, अगर मुझे परफेक्शन वाला शॉट मिल गया है तो आई विल टेक केयर ऑफ इट और बाकी सारी चीज़ें तो हम संभाल लेंगे. प्लीज आई कैन टेल यू वन वर्ड इन जापानीज इफ यू वांट इंस्टेड एंड यू कैन डू द रैप. ओके, इन जापानीज इट्स No, I can't rap right now, but like, I'll do another rap song. Okay, let's see. No, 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 sir. Ice tea uba has ke. Up bis ke lepedi ice tea uba has ke. That is, I love you all. Oh, wow. In Japanese. Yes, and everything. In Japanese. Wow, wow, wow. So I rapped it also. I spoke in Japanese also. Thank you.